अरे सूरज भाई, हाँ भाई। दुनिया में सबसे पहले हवाई जहाज कहाँ उड़ी? कहाँ उड़ी? पता नहीं यार, तू ही बता दे। हवा में। अरे रुक, अब हम तुमसे एक सवाल पूछते हैं। हाँ ठीक है, पूछो। चलिए बताओ कि दुनिया में सबसे पहला गाड़ी कहाँ चली? कहाँ चली, कहाँ चली? बता बता। अरे यार भाई, मुझे नहीं पता, तू ही बता दे। जमीन पर।